Hello students, this is Neeraj Gupta. We'll start with our fourth video for your chapter 1 class 11 business studies. इस वीडियो में मेनली हम डिस्कस करेंगे कि बिजनेस रिस्क क्या होता है और इसको कैसे कंपनीज डील करने की कोशिश करती हैं, यानी व्हाट इज बिजनेस रिस्क एंड हाउ कंपनीज डील विद देयर बिजनेस रिस्क, राइट? तो चलिए लेट्स स्टार्ट हमारा चैप्टर 1 वीडियो 1.4 बिजनेस रिस्क. रिस्क क्या है? बेसिकली दैट देयर इज ए पॉसिबिलिटी ऑफ इनसफिशिएंट प्रॉफिट्स. हम पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं कि कोई भी बिजनेस सरवाइव करने के लिए, ग्रो करने के लिए, रेपुटेशन बनाने के लिए प्रॉफिटेबल होना चाहिए. लेकिन कई बार ऐसा होता है कि बेस्ट एफर्ट्स करने के बावजूद प्रॉफिट्स सफिशिएंट नहीं होते और इवन लॉस भी हो सकता है. यही तो रिस्क है. क्यों हो सकता है ऐसा? कि अनसर्टेनिटीज हैं. हमें लगता है कि हमारी सेल 10 लाख यूनिट्स की हो जाएगी. क्यों ऐसा लगता है? क्योंकि पिछले 5 साल से हो रही है, बट तब भी कोई गारंटी नहीं है कि इस साल भी 10 लाख यूनिट सेल होगी. हो सकता है 5 साल से हो रही है और इस बार तो मैनेजमेंट ने बहुत सारे एडवर्टीजमेंट पे खर्चा किया हो, नया पैकिंग मटेरियल निकाला हो सकता है कोई ब्रांड एम्बेसडर अपने साथ जोड़ा हो, कोई महान क्रिकेटर, कोई फिल्म स्टार. तो ऐसा सोच आता है दिमाग में कि इस बार तो हमारी यूनिट्स की सेल बढ़ जाएगी. बट स्टिल द बिजनेस इज अनसर्टेन. यू नेवर नो क्या होने वाला है. अनएक्सपेक्टेड इवेंट्स हो सकता है, कोई वॉर हो जाए, हो सकता है कोई स्ट्राइक हो जाए, कोई कंपटीटर आ जाए, जैसे मैंने कहा इंपोर्ट एक्सपोर्ट पॉलिसी गवर्नमेंट की चेंज हो जाए, कुछ भी हो सकता है. अगर हम बात करते हैं कि बिजनेस रिस्क का नेचर क्या है, तो बिजनेस रिस्क अराइजेस ड्यू टू अनसर्टेनिटीज. यही तो हम बात कर रहे थे. तो चेंज इन डिमांड. मैं हर वीडियो में ये बात बोलता हूं कि अगर जो कुछ भी मैं वीडियो में पढ़ा रहा हूं या आप अपने हाथ से लिखते हैं, एक तो हम देख रहे हैं, एक हम हाथ से लिख रहे हैं, तो हमें हर चीज याद होती चली जाएगी. तो जो मैं पढ़ा रहा हूं आराम आराम से आप उसको लिखें. अगर आप फिर भी लिखना पसंद नहीं करते हैं तो नोट्स जो हमारी वेबसाइट दी है वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं. खैर, तो बिजनेस रिस्क अराइजेस ड्यू टू अनसर्टेनिटीज और इसके रीजंस क्या क्या हैं? सबसे पहला, चेंज इन डिमांड. डिमांड चेंज हो जाती है. एक प्रोडक्ट हो सकता है सालों से बिक रहा हो, लेकिन अचानक कोई नई चीज आ गई जिसमें कोई भी एक स्पेशल फीचर था और वो फीचर कस्टमर्स को इतना पसंद आया कि अब लोग वही प्रोडक्ट लेना चाहते हैं. आपकी पुरानी चीज जो हमेशा से बिक रही थी अब नहीं बिकेगी, है ना? नोकिया फोन पहले इंडिया में बड़ा बिकता था, लेकिन सैमसंग ने आके सारी मार्केट खा ली. अब सैमसंग के बाद अब और नए फोन्स आ गए हैं, MI आ गया है, बहुत चीजें आ गई हैं, है ना? तो पहले था, अब चेंज इन डिमांड हो गई, कुछ नहीं किया जा सकता इस बात का. ऐसे गवर्नमेंट पॉलिसी चेंज हो जाती है. जैसे मैंने कहा इंपोर्ट एक्सपोर्ट पॉलिसी गवर्नमेंट पॉलिसी का एक बहुत बड़ा एग्जांपल है. किसी चीज का एक्सपोर्ट बैन हो गया, आप बनाते ही वही थे और मेनली आपके पास फॉरेन मार्केट्स ही थी. अब आप बेचो, कैसे बेचोगे? इंडिया वाले ज़्यादा उस प्रोडक्ट को मान लेते हैं, यूज़ नहीं करते. या इंपोर्ट अचानक अलाउ हो गया. पहले आप अकेले ही थे, इंडियन प्रोडक्ट्स ही बिकते थे, अब बाहर के इंपोर्टेड प्रोडक्ट्स दूसरी कंट्री से भी इंडिया में आने लगे. टेक्नोलॉजी तो चेंज होती ही रहती है. उसको तो मतलब मेरे ख्याल से आज की तारीख में टेक्नोलॉजी चेंज इज नो चेंज, बिकॉज टेक्नोलॉजी इज ऑलवेज चेंजिंग. सो नो कंपनी कैन से कि यार टेक्नोलॉजी चेंज हो गई तो ये प्रॉब्लम आ गई, बिकॉज एवरीवन नोस कंप्यूटर, लैपटॉप्स, इलेक्ट्रॉनिक वर्ल्ड में या किसी भी वर्ल्ड में, इवन अगर हम कार्स की लाइन में देखें, बाइक्स की लाइन में देखें, किसी भी चीज़ में, मैं तो कहता हूँ इवन किताबें भी आप देखो, पहले ब्लैक एंड व्हाइट छपती थी, मैं तो इवन बुक्स में देख रहा हूँ, है ना? और अभी बुक्स में भी बुक्स को पढ़ने का तरीका बदल रहा है. लोग किंडल में पढ़ रहे हैं. अब कुछ और नए फंडे आ रहे हैं अमेजोन के कि भाई आप कुछ उसको पेमेंट करके भी पढ़ सकते हो. इवन किंडल इंस्ट्रूमेंट की भी जरूरत नहीं है. पता नहीं क्या क्या नया नया आता रहता है. कॉन्स्टेंटली द टेक्नोलॉजी इज चेंजिंग और आई कैन से अपग्रेडिंग, एंड उससे चेंजेस आते रहते हैं. और इससे क्या होता है? बिजनेस कोई भी आप क्रिएट करते हो, देयर इज अनसर्टेनिटी, देयर इज अ रिस्क फॉर बिजनेस. सप्लाई, प्राइस, डिमांड, सो मेनी थिंग्स आप इकोनॉमिक्स में भी पढ़ेंगे. ये सब चीज़ें चेंज होती रहती हैं एंड बिजनेस, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि बिजनेस दुखी हो जाता है, बट बिजनेस में रिस्क है. वैसे एक बात ये भी, अगर हम नेचर की बात करें तो रिस्क इज एन एसेंशियल पार्ट ऑफ एवरी बिजनेस. जैसे अगर आप स्पोर्ट्स में हैं तो हार या जीत दो ही चीज़ें होंगी. इसी तरह से अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो आप इस चीज़ के लिए मेंटली प्रिपेयर्ड रहें कि या तो प्रॉफिट होगा या लॉस होगा. और लॉस को ही मैं रिस्क कह रहा हूँ एक तरह से, यानी इफ देर इज ए पॉसिबिलिटी ऑफ लॉस देन इट इज अ रिस्क, है ना? सो नो बिजनेस कैन अवॉइड रिस्क. इट कैन ओनली बी रिड्यूस थ्रू इंश्योरेंस. इंश्योरेंस आप समझते हैं ना? इंश्योरेंस में क्या होता है? जैसे माना फॉर एग्जांपल एक फैक्ट्री है, उसका इंश्योरेंस ले लिया, तो उसमें इंश्योरेंस कंपनी हमसे कुछ पैसा ले लेती है. से अगर 1 करोड़ की फैक्ट्री है तो मैं ऐसे अंदाजे से बोल रहा हूँ, से आपने 5,000 रुपये प्रीमियम उसका भर दिया और फायर इंश्योरेंस आपने लिया, यानी अगर भगवान न करे आग लग गई तो इंश्योरेंस कंपनी उस लॉस को भर देगी. सो एक तरह से आपका जो रिस्क है वो कम हो गया.
सो दैट इज वन ऑफ द वे। वैसे हम वीडियो के एंड में और भी मेथड्स स्टडी करेंगे कि किस तरह से रिस्क को कंपनीज डील करती हैं। नाउ जो बिजनेस का रिस्क है वो इस बात पर भी डिपेंड करता है कि बिजनेस का नेचर क्या है। ये वर्ड मैं हाईलाइट कर देता हूं, नेचर एंड साइज ऑफ बिजनेस। पहले मैं नेचर को बताता हूं। अब अगर आप सीजनल प्रोडक्ट्स में डील कर रहे हैं, सपोज यू आर डीलिंग इन सीजनल प्रोडक्ट्स, मैंने पहले भी एक एग्जांपल लिया था किसी वीडियो में इस बारे में। सपोज आप पटाखों में डील करते हैं, दिवाली का टाइम है, या आप गिफ्ट्स में डील करते हैं, सपोज न्यू ईयर पे बहुत गिफ्ट्स लोग देते हैं, लेते हैं, या वैलेंटाइंस डे पर बहुत गिफ्ट्स बाजी होती है। अब सपोज आप इन प्रोडक्ट्स में डील करते हैं, फिर वही बात कि मार्केट में कोई ट्रेंड में चेंज है, देन इट्स अ वेरी रिस्की बिजनेस बिकॉज इट्स वेरी सीजनल। अगर उसके बजाय आप एक ऐसे प्रोडक्ट में डील करते हैं जिसकी डिमांड सारा साल है, अब सपोज अगर आप FMCG फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स में डील करते हैं, तो इन दैट सिचुएशन वो प्रोडक्ट सारा साल चलता है ना। आपकी कंपनी जो है सपोज बल्ब्स बनाती है, फैंस, ट्यूब्स बनाती है, तो ये ऐसा सारे साल चलने वाली चीज़ें हैं, इनमें फिर भी रिस्क कम है। ऐसे ही अगर हम कहें फैशनेबल, अब सपोज आप फैशन प्रोडक्ट बनाते हैं, फैशन कितना तेज चेंज होता है आप सब जानते हैं, इलेक्ट्रॉनिक में भी मैं कहता हूँ बहुत फास्ट चेंज है। तो ये सब बिजनेस रिस्की हैं, इनके अंदर एंटर करने से पहले अच्छे से सोचना चाहिए। तो ये हो गया नेचर ऑफ बिजनेस, और साइज पे भी डिपेंड करेगा। नेचुरली छोटा बिजनेस छोटा रिस्क, बड़ा बिजनेस तो बड़ा रिस्क, ये तो सिंपल हो गया। नाउ प्रॉफिट ये भी कहा जा सकता है कि आप जितना रिस्क लेंगे उतना ही आपको फायदा होगा। रिस्क एंड रिवॉर्ड ये कनेक्टेड है, नो रिस्क नो गेन, ये बिजनेस के स्लोगन्स हैं, है ना। तो जितना ज़्यादा कोई बिजनेसमैन रिस्क लेने की कोशिश करता है, सो प्रॉफिट इज द रिवॉर्ड फॉर रिस्क टेकिंग। रिस्की बिजनेस हमेशा फिर ज़्यादा प्रॉफिटेबल भी होते हैं आमतौर पर। खैर, ये बिजनेस रिस्क होता क्यों है? बिजनेस रिस्क अराइजेस ड्यू टू वेरियस रीजन। सबसे पहले नेचुरल कॉजेस। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि भगवान नाराज हो जाते हैं किसी से, क्योंकि अगर भगवान किसी से नाराज होते हैं तो किसी से खुश भी हो जाते हैं, नहीं। अब फॉर एग्जांपल अगर बहुत ज़्यादा बारिश हो जाए और उससे फ्लड्स, ड्रॉट्स जैसी कोई कंडीशन आ जाए, अर्थक्वेक आ जाए, तो इससे कुछ कंपनीज बर्बाद हो जाती हैं। तो ऐसा कहा जा सकता है कि भगवान का कहर है। लेकिन वहीं जो कंपनीज अब कंस्ट्रक्शन करती हैं दूसरे इलाकों से आके वहाँ पर, तो उनको तो बहुत फ़ायदा हो जाएगा। मतलब एक दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू दे रहा हूँ। तो किसी भी जगह अगर नेचुरल क्लैमिटी आती है तो जो उस इलाके के लोग हैं उनको लॉस हो जाता है, लेकिन जो दूसरे इलाके के लोग हैं फिर वो वहाँ आकर बिजनेस करते हैं, उनको प्रॉफिट हो जाता है। तो इसको भगवान के कहर के रूप में नहीं देखा जाएगा, इसको बस एक जो नाम है नेचुरल क्लैमिटी, उसको वैसे ही हम देखें। लेकिन इसकी वजह से जो बिजनेस जिस इलाके में ये नेचुरल क्लैमिटी होती है उनको बहुत दिक्कत आती है। इसी तरह से ह्यूमन कॉजेस, ये तो सब जगह ही है। एम्प्लॉयज़ नेग्लिजेंट होते हैं, गलती कर देते हैं, ध्यान नहीं देते, खुला छोड़ दिया, कुछ भी केयरलेसनेस हो गई, उसकी वजह से फिर लॉस हो जाता है। और ये तो हुआ नेग्लिजेंस। कई बार चोरी भी कर लेते हैं। फिर स्ट्राइक्स होती हैं। स्ट्राइक्स आप समझते हैं ना, हाय हाय मैनेजमेंट, हाय हाय, ऐसा बड़ा होता है। कितनी भी अच्छी सैलरी मिल रही हो, कई बार एम्प्लॉयज़ डिससेटिस्फाइड हो जाते हैं किसी बात से। कई बार यही बात हो जाती है कि किसी एक पर्टिकुलर एम्प्लॉय को निकाल दिया या उसके साथ मिसबिहेवियर हो गया, तो इसी बात पे स्ट्राइक हो जाती है। एकता, यूनियन, है ना। फिर दंगे भी होते हैं। मैनेजमेंट इनसफिशिएंसी, सपोज मैनेजमेंट ही प्रॉपर नहीं है, मैनेजर ही अपॉइंटेड नहीं है, गाइडेंस देने वाला नहीं है, इनकरेज करने वाला कोई नहीं है, तो ये सब रीजंस हो जाते हैं। कई बार किसी ने अचानक रिजाइन कर दिया, उससे भी कंपनी के फॉर्चून्स अफेक्ट हो जाते हैं। एक आदमी बहुत अच्छा कंपनी चला रहा है, अचानक वो उसने अपना बिजनेस शुरू कर दिया, या वो कंपटीटर के पास चला गया, या वो रिटायर हो गया, या उसकी डेथ हो गई, एक्सीडेंट हो गया, कुछ भी रीज़न है, इससे भी बिजनेस, यानी ये सब क्या है, ह्यूमन कॉजेस। सो यही पिक्चर्स के थ्रू दिखाया जा रहा है। चोरी हो गई, स्ट्राइक हो गया, है ना, वेरियस रीजंस, दंगे फसाद हो गए। देन इकोनॉमिक कॉजेस, बिजनेस हर तरह से बेचारा रिस्क के रडार में आ जाता है। फ्लक्चुएशंस इन डिमांड्स, ये तो हम अभी डिस्कस भी कर चुके हैं कि कई बार डिमांड इतनी चेंज हो जाती है, समझ नहीं आता क्या करें। चेंज इन टेक्नोलॉजी या मेथड ऑफ प्रोडक्शन, कई बार ये भी बहुत चेंज हो जाते हैं। मेथड्स ऑफ प्रोडक्शन तो चेंज होते ही हैं। पहले मैनुअली होता था, फिर ऑटोमेटिक, सेमी ऑटोमेटिक मशीन्स आई, अब ऑटोमेटिक मशीन्स आई, अब रोबोट्स आ रहे हैं। तो ये जब चेंजेस आते हैं तो जो बिजनेस अपने आप को अपग्रेड कर पाते हैं वो तो सर्वाइव कर जाते हैं, जो नहीं कर पाते वो फिर बंद हो जाते हैं या वो पीछे हट जाते हैं, मतलब नेचुरली। अब चेंज जब आता है तो हर किसी से वो चेंज हो पाना बड़ा मुश्किल होता है। आप देखिए ना कि पहले के ज़माने में लोग अलग तरह से बिहेव करते थे। आज मैं देखता हूँ, मेरा अपना बिजनेस है, ठीक है ना, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरी एज बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन मैं कोई यंग पर्सन भी नहीं हूँ, मिडिल एज पर्सन हूँ आज की तारीख में जब ये वीडियो बना रहा हूँ। तो मैंने भी ये चीज़ ऑब्जर्व की कि अगर मैं अपनी ही एज के लोगों को जॉब पे रखने की कोशिश करता हूँ, या अपनी सी एज से थोड़े से ज़्यादा लोगों को एज के लोगों को जॉब पे रखने की कोशिश करता हूँ, तो मैं उनको नहीं रख पाता हूँ, बिकॉज दे डोंट नो कंप्यूटर्स प्रॉपरली। थोड़ा बहुत आता है उनको बस, आम तौर पर, सब्जेक्ट टू एक्सेप्शन। तो यानी ये फ़र्क पड़ गया ना। तो आज हर चीज़ में चेंज हो रहा है,
जैसे मैंने कहा, चेंज इन टेक्नोलॉजी, चेंज इन कंपटीशन, चेंज इन डिमांड, चेंज इन प्राइजेस, हर चीज़ चेंज हो रही है। तो जो चेंज के हिसाब से अपने आप को अडेप्ट कर लेता है। कुछ लोग होंगे जो इस एज में कंप्यूटर प्रॉपर्ली सीख चुके हैं, नहीं। अब जैसे अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं काफ़ी सालों से, जैसे मैंने पिछली वीडियोस में भी बताया, 23 साल से कोचिंग बिजनेस में हूं। लेकिन शुरू में तो बोर्ड पे पढ़ाते थे, पेन लेके, मार्कर होता था। कभी सोचा ही नहीं था कि इस तरह से जो है वो वीडियोस बन जाएंगी और वो पेन ड्राइव्स में दी जा सकेंगी, यूट्यूब पर, फेसबुक पर आ जाएंगी। ऐसा तो कभी सोचा ही नहीं था। ऐसी भी कोई चीज़ें होंगी कि इजीली एक ही बार में एक वीडियो अपलोड कर दी और वो बहुत सारे स्टूडेंट्स देख रहे हैं और पढ़ रहे हैं और इस तरह से हो रहा है, तो कभी सोचा ही नहीं था। तो एक तरह से देखा जाए तो मैंने थोड़ा सा अडेप्ट किया अभी, लेकिन और भी इसमें मैं अपने आप को अडेप्ट कर सकता हूँ। लाइव क्लासेस होती हैं, बहुत सारी नई टेक्नोलॉजीज एजुकेशन में आ रही हैं, जो कई बार मुझे लगता है मैं भी अभी पीछे हूँ। और बहुत सारे टीचर्स तो अभी भी ट्रेडिशनल वे में ही पढ़ा रहे हैं, और उनसे बात करो तो वो कंप्यूटर्स को जानते ही नहीं है, कंप्यूटर्स को यूज़ ही नहीं करना चाहते। तो ऐसे ही हर लाइन में है, जो अपने आप को अडेप्ट करता है वो, उसका रिस्क कम हो जाता है, क्योंकि वो नई सिचुएशन में अडेप्ट कर लेता है। तो ये नए नए मेथड जो है वो आ रहे हैं। इसके अलावा बहुत सारी अनफोर्सीन इवेंट्स भी होती हैं, मैंने अलग अलग कलर से हाईलाइट किए हैं इसीलिए। पॉलिटिकल डिस्टर्बेंसेस, कई बार ऐसा होता है कि कहीं की सरकार गिर जाती है, नहीं, कोई प्रॉपर चीफ मिनिस्टर नहीं है, या सेंट्रल गवर्नमेंट में ही जो है, अगर हम पास्ट में कभी जाके देखें तो सरकारें इतनी स्टेबल नहीं थी। आजकल तो फिर भी स्टेबल गवर्नमेंट्स चल रही हैं, तो उसमें भी फिर बिजनेस पे असर पड़ता है नेचुरली। इस बात से हमारे इंपोर्ट एक्सपोर्ट पर, डॉलर के प्राइस पर, इन सब चीज़ों पे भी असर पड़ता है। चेंज इन एक्सचेंज रेट, ये पॉइंट आप समझते हैं? चेंज इन एक्सचेंज रेट, डॉलर का जो रेट होता है, मैं डॉलर एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, वो उससे बहुत फर्क पड़ता है। कई बार क्या होता है, मान लेते हैं आपने कोई चीज़ इंपोर्ट करनी है और वो डॉलर महंगा हो गया, तो अब आपको ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा, बिकॉज यू आर इम्पोर्टिंग। तो इन सब चीज़ों से भी बिजनेस बहुत अफेक्ट हो जाते हैं। अगर एक डॉलर जो है वो सपोज 65 रुपीज़ से 75 रुपीज़ का हो जाए, तो आप सोच के देखिए, बड़ी कंपनीज में ये पेमेंट का असर करोड़ों रुपए में पड़ेगा। तो रिस्की हो गया। पता लगा जो ट्रांजैक्शन पहले अच्छी वाली प्रॉफिटेबल थी, अब वो एक लॉस मेकिंग ट्रांजैक्शन बन गई। सो दिस इज एक्सचेंज इन एक्सचेंज रेट, ये वाला पॉइंट पढ़ रहा हूँ मैं। एट प्रेजेंट आई एम एक्सप्लेनिंग दिस चेंज इन एक्सचेंज रेट्स, ये इसका मतलब है। ऐसे ही मैकेनिकल फेलियर्स, कई बार होता है, अच्छी वाली मशीनरी चल रही है, हो गई फेल, बॉयलर है फट गया, एक्सीडेंट हो गए। तो ये सब चीज़ें भी जो हैं वो आपके बिजनेस को अफेक्ट करती हैं। अब हम लास्ट में ये डील करेंगे कि भाई एक बिजनेस इस रिस्क को डील कैसे करे। मतलब अब रिस्क तो है, बिजनेस करना है तो रिस्क तो होगा ही होगा, नहीं। अब आप सड़क पे गाड़ी चलाओ और गाड़ी पे खरोंच भी ना पड़े, ये तो ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। अब कितने भी अच्छे ड्राइवर हो, आपकी ड्राइविंग अच्छी होने से कुछ नहीं होता, पीछे वाला खराब होगा तो वो टच करके निकल जाएगा। सो कोई भी बिजनेस होगा, थोड़ा बहुत लॉस तो होते ही हैं, छोटे मोटे, लेकिन फिर भी आखिर हम ये तो नहीं कह सकते ना कि भी लॉस होने दो, हमें कोई परवाह नहीं है। कोई भी ऐसे नहीं कह सकता, बड़ी से बड़ी कंपनी नहीं ऐसा कह सकती। तो सवाल ये है कि उस लॉस को डील करने का तरीका क्या है। तो इसके बहुत सारे तरीके हैं, वेरियस मेथड्स। कौन कौन से हैं? पहला, अगर ट्रांजैक्शन बहुत ही रिस्की लग रही हो तो छोड़ी भी जा सकती है। जरूरी नहीं है कि हर ट्रांजैक्शन, जैसे होता है ना, टेंडर निकला है, कॉन्ट्रैक्ट निकला है, तो ये कोई रूल नहीं है कि आपको हर कॉन्ट्रैक्ट लेना ही लेना है। आप कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स, कुछ एक्टिविटीज छोड़ भी सकते हो। जैसे आप बहुत सारी ब्रांचेस खोल रहे हो, अब सपोज कोई ब्रांच ऐसे इलाके में खुलने जा रही है जहां पर ऐसा लगता है कि टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हैं, या कस्टमर्स बहुत कम हैं, या कस्टमर की जो हैबिट्स हैं उसके हिसाब से वो उस प्रोडक्ट को खरीदेंगे ही नहीं, है ना। अब सपोज आप कोई बहुत हाई फाई रेस्टोरेंट खोल रहे हैं और जो इलाका है वो थोड़ा सा विलेज टाइप है, वहाँ के लोग हो सकता है ज़्यादा बर्गर पिज़्ज़ास खाने में ना बिलीव करें। आप खोल तो दो, फिर रिस्क है, वही वाली बात है, होने को बहुत ज़्यादा चल जाए क्योंकि वहाँ पे किसी और ने खोला ना हो। दैट इज़ व्हाट इज़ रिस्क। ये आप सोच सकते हो कि यार छोड़ो, क्यों पंगा लिया, किसी अच्छे वाले इलाके में खोल लो जहाँ और 10 दुकानें खुली हुई, आपकी भी चल जाएगी। सो इट इज़ ऑल अप टू द मैनेजमेंट टू डिसाइड। इसके अलावा कुछ रिस्क ऐसे होते हैं, जैसे फायर का रिस्क है या कुछ और रिस्क है। इसके लिए आप क्या कर सकते हो, फायर फाइटिंग मेजर्स ले सकते हो, कि मतलब हम अपनी तरफ से ये कोशिश करें कि भाई हम क्या ऐसा करें जिससे हमारे बिजनेस में कोई लॉस, कोई फायर हो तो किस तरह से उसको डील करेंगे, इस चीज़ के बारे में हम ये एक्शन जो है वो ले सकते हैं। इसके अलावा एक तीसरा तरीका क्या हो सकता है कि हम इंश्योरेंस पॉलिसी ले लें। ये तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले इसी वीडियो में समझाया। जैसे फायर इंश्योरेंस हमने ले ली, ऐसे सपोज आपकी गाड़ियां चलती हैं, टैक्सियों का बिजनेस है, आपने इंश्योरेंस करवा ली, उसमें ये भी हो जाएगा कि अगर बाय द वे कोई टैक्सी चोरी हो गई तो उसका पैसा इंश्योरेंस कंपनी भर देगी। सो दैट इज लाइक टेकिंग इंश्योरेंस पॉलिसी टू ट्रांसफर द रिस्क टू द इंश्योरेंस कंपनी। एक और तरीका होता है वो ये, जैसे कैसे समझेंगे इसको, जैसे एक बच्चा है मान लेते हैं, उसको लगता है कि कल को मुझे जरूरत ना पड़ जाए, तो वो क्या करता है, हर महीने अपनी पॉकेट मनी में से 100 रुपए बचा के एक पैसा इकट्ठा कर लेता है कि कल को अगर मुझे कोई चीज़ में जरूरत पड़ गई तो मैं उस पैसे को यूज़ कर लूंगा, है ना। किसी पिकनिक पे गए, वहाँ ज़्यादा खर्चा हो गया, मम्मी से ज़्यादा मांग नहीं सकते 500 रुपये, लेकिन वो जोड़े हुए पैसे रखे हैं तो काम आ जाएंगे।
इसी तरह से एक बिजनेस भी क्या कर सकता है कि वो प्रोविजन फॉर बेड डेट्स या प्रोविजंस बना सकता है। बेड डेट्स का भी प्रोविजन हो सकता है, किसी भी चीज का प्रोविजन हो सकता है। इसका प्रोविजन का मतलब थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, वैसे अकाउंट्स के सर आपको इसमें ज्यादा और डिटेल में समझाएंगे। प्रोविजन का मतलब हो गया कि आज मेरे पास पैसे हैं, कल मेरे को पैसे की जरूरत ना पड़ जाए, इसलिए जो आज मेरे पास पैसे हैं उसमें से कुछ हिस्सा, सम पोर्शन ऑफ द मनी मैं सेपरेट कर दूंगा, अलग रख दूंगा, जोड़ लूंगा, एक तरह से एक्यूमुलेट कर लूंगा, इकट्ठा कर लूंगा, चाहे बैंक में रखूं या कैसे भी करूं, सो दैट जब पैसे की जरूरत पड़े तो मुझे ज्यादा टेंशन ना हो, मेरे पास पैसा हो। इसी तरह से जब हम माल उधार बेचते हैं तो कई बार ऐसा होता है, जैसे 100 कस्टमर को बेचा है तो 100 के 100 पैसा वापस कर देंगे, ये जरूरी नहीं है, लॉस भी हो सकता है। तो उस लॉस को कवर करने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि पहले से अंदाजा लगा लें, 100 में से 95 पैसा देंगे और 5 नहीं देंगे, तो उन 5 का हम पहले ही लॉस कंसीडर करके चलें एज ए नॉर्मल लॉस, कि भी इतना तो होता ही है, बेस्ड ऑन पास्ट प्रैक्टिस या बेस्ड ऑन इंडस्ट्री प्रैक्टिस, कि आमतौर पे औरों से बात करके पता चल जाता है, या पहले हमारी जो डीलिंग्स रही हैं पास्ट में उससे पता चल जाता है कि भाई 100 में से फॉर एग्जांपल 5 कस्टमर तो जो है वो नहीं ही करते हैं काम को। तो इस तरह से हमें ये चीज़ें पता चल जाती हैं और हम उसके लिए फिर प्रोविजन क्रिएट कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा कि हम अपनी जो करंट अर्निंग्स हैं उसमें से प्रोविजन क्रिएट कर लेंगे कि हाँ भाई कल को फ्यूचर में पैसे की जरूरत पड़ सकती है। देन हम कुछ कंपनियों को भी एंगेज कर सकते हैं, जैसे हम एक कंपनी होती है डेट मैनेजमेंट। जब आप माल उधार में बेचते हो तो आजकल ये भी एक बिजनेस है कि आपने सपोज, ये ना लार्ज स्केल पर होता है, सपोज आपने हजारों लाखों लोगों को ईएमआईज पर, मंथली इंस्टॉलमेंट पर मोबाइल फोन्स बेच दिए, टेलीविजन बेच दिए, वॉशिंग मशीन बेच दी, या बाइक्स बेच दी, कार बेच दी, कुछ भी बेच दिया। अब आप क्या कर सकते हो कि जो कंपनीज डेट मैनेजमेंट में हैं, यानी उधार की रिकवरी के काम में, उनको वो एक तरह से ठेका दे देगा कि सारी रिकवरी आप करो। अब इसमें क्या होगा कि या तो आप उनको कुछ पैसा दे सकते हो, या वो आपको कुछ लमसम पैसा दे के बाकी का सारा पैसा अपने पास रख सकते हैं। वो एक अलग टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं, वो जैसी भी होगी सेट की जा सकती हैं। सो ये भी एक तरीका है कि भाई आज हम बिजनेस कर रहे हैं, हर बिजनेस में उधार माल बेचना जरूरी है। तो एक सिंपल तरीका क्या हो सकता है कि हम उधार माल बेच दें हजारों कस्टमर्स को, और जो कंपनियां स्पेशलाइज्ड हैं रिकवरीज में उनको अपने साथ एंगेज कर लें। सो एक तरह से जो लॉस का रिस्क है वो उतना तक कम हो जाएगा। ऑब्वियसली इस बात के लिए आपको उस कंपनी को कुछ चार्जेस, कुछ कमीशन, कुछ पोर्शन देना पड़ेगा, लेकिन एटलीस्ट आप सेफ हो जाएंगे, है ना। इसी तरह से आप डील भी कर सकते हैं मैन्युफैक्चरर के साथ कि भाई अगर मैंने जो तुम्हारा माल बनाया, बेचा, अगर वो ठीक से नहीं बिका या वापस आया तो तुमको मेरे लॉस वापस करना पड़ेगा। तो एज ए ट्रेडर, एज ए शॉपकीपर, आप मैन्युफैक्चरर या होलसेलर के साथ भी ये डील कर सकते हैं कि अगर मेरा कल को कोई लॉस हुआ तो वो लॉस आप मेरे को कवर अप करके देंगे, मैं उस लॉस को बियर नहीं करूंगा। तो दैट कैन बी एक, यू कैन से, वन ऑफ द स्ट्रेटजी, है ना। सो दिस इज ओवर। हम क्या डिस्कस कर रहे थे लास्ट में, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। हम डिस्कस कर रहे थे कि रिस्क को कैसे डील किया जाए। तो इसके अंदर हमने वेरियस मेथड्स में, पहला रिस्की ट्रांजैक्शंस को छोड़ ही दो, दूसरा अगर अवॉइड हो सकता है कोई लॉस, कोई रिस्क, कोई फायर, तो उसके लिए कोशिश करो, इंश्योरेंस पॉलिसी ले लो, प्रोविजंस बना लो, और जो स्पेशलाइज्ड कंपनीज हैं या मैन्युफैक्चरर्स हैं उन्हीं के साथ इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट कर लो कि अगर कोई प्रॉब्लम आए तो वो उसमें हमारे को हेल्प करें। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आप जो है मेरे से अगर संपर्क करना चाहें एज ए रजिस्टर्ड स्टूडेंट तो आप 9810398903 पर मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और एक बात और भी है कि ये जो वीडियोस हैं ये पेन ड्राइव में भी अवेलेबल हैं अगर आप लेना चाहें, अदरवाइज तो ये हमारी वेबसाइट पर भी हैं और यूट्यूब चैनल पर भी हैं, जैसा कि आपको उस पर नज़र ही आ रहा है, तो वहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं, राइट। और असाइनमेंट्स आप डाउनलोड कर सकते हैं और हमारी वेबसाइट gitamargdarshan.com से, राइट। अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे स्टार्टिंग अ बिजनेस के बेसिक फैक्टर्स। So I hope कि you are liking the videos and thank you very much.